एक समय की बात है। एक गांव था जहां कभी नदियां बहती थीं, पेड़ लहराते थे और खेत हरियाली से भरपूर रहते थे। लेकिन अब सब कुछ सूख चुका था। जमीन फटी हुई थी, नदियां सूनी थीं और गांव वीरान। नदी का वो पथ जहां कभी जल बहता था, अब वहां केवल सूखी मिट्टी, पत्थर और धूल थी। चारों ओर सन्नाटा पसरा हुआ था। गांव के चौराहे पर एक बूढ़ा बैठा था, सफेद कपड़े पहने, थका हुआ लेकिन शांत। वो एक सूखे पेड़ की छाया में अपने पास रखे मटके के साथ बैठा था, मटका भी लगभग खाली। उस बूढ़े ने धीरे से उस मटके से एक बूंद निकाली और सामने खड़े प्यासे राहगीर की हथेली में गिरा दी। वो बूंद किसी अमृत से कम नहीं थी। उस राहगीर का नाम था फकीर। बिखरे बाल, लंबी दाढ़ी, मिट्टी से सना शरीर, पर आंखों में सच्ची भक्ति और आदर। वो हाथ जोड़कर खड़ा था, मौन में, प्यासा लेकिन शांत। बूढ़े ने फिर से मटके को उठाया और अपनी आंखें बंद कर श्रद्धा से उस फकीर की हथेली में एक और बूंद गिराई। सन्नाटा टूट गया, जैसे आकाश बोल उठा हो। फकीर अब गांव के बीचों बीच खड़ा था। चारों ओर दुख, भूख और सूखा था, लेकिन उसकी आंखों में करुणा और चिंता साफ झलक रही थी। वो चुपचाप नीचे बैठा और अपने झोले से एक चमकता हुआ दिव्य पत्थर निकाला। उस पत्थर से तेज प्रकाश निकल रहा था, जैसे कोई शक्ति जाग गई। फकीर ध्यान में बैठा, आंखें बंद, होठों से मंत्र गूंजने लगे और वो चमकता हुआ पत्थर उसकी हथेली में दमकने लगा, जैसे धरती के दिल में उजाला उतर रहा हो। कुछ ही क्षणों में सूखी नदी की छाती फट गई और पानी की एक पतली धारा बह निकली। सूखी मिट्टी में नमी आ गई और पहले हरियाली की हल्की झलक दिखाई दी। गांव अब फिर से जी उठा था। पेड़ हरे हो गए, नदी बहने लगी, घर रंगों से भर उठे और खेतों में हल्की हल्की हरियाली लौट आई। लोग खुशी से झूमने लगे, बच्चे खेल रहे थे, औरतें गीत गा रही थीं और खेतों में पानी की धार बह रही थी, जैसे सपनों में रंग भर गया हो। लेकिन हर कोई यही पूछ रहा था, ये चमत्कार कैसे हुआ? लोग एक दूसरे से सवाल कर रहे थे, पर किसी के पास कोई जवाब नहीं था। एक पेड़ की ओट में एक आदमी छिपा खड़ा था। वो सब कुछ देख रहा था, फकीर को, उसके मंत्रों को और उस चमकते पत्थर को। रात हुई, गांव चांदनी में नहाया हुआ था। वो आदमी चुपके से फकीर के पास पहुंचा और उसका झोला चुराकर चुपचाप भाग गया। जैसे ही आदमी थैले में हाथ डालता है, एक तेज चमक होती है और उसका हाथ कटकर जमीन पर गिर जाता है। वो चीख उठता है,